घुटने में दर्द रहता है, घुटने से कट-कट की आवाज़ आती है, घुटने पे स्वेलिंग आ गई है, घुटना सूज गया है। घुटने में काफ़ी ज़्यादा बैठ के उठने में काफ़ी तकलीफ़ होती है, बैठ के उठ नहीं सकते। तो जो भाई हमारे इस तरह की समस्या से परेशान है, एलोपैथिक दवाई खा के थक चुके हैं, आराम नहीं लगता, घुटना बदलवाने की सोच रहे हैं, तो घुटना बिल्कुल भी मत चेंज कराइएगा, घुटना ट्रांसप्लांट कराने की ज़रूरत नहीं है। आप हमारी बताई गई ये औषधि यूज़ कीजिएगा, औषधि बिल्कुल आयुर्वेदिक है, पेटेंट औषधि है। आपको करना क्या है, तिरोधान गुग्गलवती 2 गोली सुबह, 2 गोली शाम को खाना खाने से पहले दूध से लेनी है। तो जो भी भाई हमारे इस तरह की समस्या से जूझ रहे हैं, जिनका घुटना बिल्कुल कमज़ोर हो गया है, घुटना बदलवाने की सोच रहे हैं, उनको घुटना बदलवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप बिल्कुल ठीक हो जाएँगे। फ्रेश बहुत ज़रूरी है, आपको तेज़ तला भुना, मिर्च मसाले, ठंडी चीज़ें बिल्कुल नहीं खानी है। तो भाई 1 महीने इस दवाई को यूज़ कीजिएगा, बिल्कुल पूर्ण रूप से जो भाई घुटने के दर्द से परेशान हैं, ठीक हो जाएँगे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि और भाई भी फ़ायदा उठा सके। इसी के साथ जय भारत, जय आयुर्वेदा। आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं अधिक जानकारी के लिए, या हमारा औषधालय पे भी मिल सकते हैं, नाड़ीवेद औषधालय, जिला मुज़फ़्फ़रनगर, कस्बा शाहपुर, ग्रोथ रोड। और वहाँ पे भी हमसे